मेरा नाम मेहताब सिंह है। मैं करनाल से हूँ। मुझे बैक पेन रहता था, सर्वाइकल की भी समस्या थी। मैं यहाँ सेवा केंद्र में आया और यहाँ पे मुझे बहुत आराम मिला है। अब कोई दर्द नहीं है और 2-3 दिन में ही आराम हो गया है। पहले कहीं और जगह गया, वहाँ कहीं आराम नहीं मिल रहा था, यहीं आके मुझे आराम मिला है। किसी को भी ये दिक्कत हो तो यहाँ बहुत अच्छा इलाज होता है, तो आप भी यहाँ पर करवा सकते हैं।